बस जी जरूर। तो ये बर्दाश्त कर लेंगे, ये आप आ जाएगा। जरूर करिएगा और हमें बहुत अच्छा लगा। आप ठीक हो जाएंगे, ठीक है। आप उधर कहाँ से हैं आप? हम सरसा हरियाणा से हैं। हरियाणा से हैं। हाँ जी। अच्छा, आपने हरियाणा से आके अलीगढ़ में रुक के ट्रीटमेंट लिया है? हाँ जी, हाँ जी। अच्छा, ये वाइफ है आपकी? हाँ जी भाई। तो इनकी तुम्हारे मैम घुटनों में कब से दर्द था? 1 साल से। 1 साल से? 1 साल से ही या ये 1 साल से ऊपर? नहीं, 1 साल हो गया पूरा। और ये कमर में? 1 साल हो और गया। ये गर्दन में? गर्दन में तो कम था, 6 महीने हो गए। 6 महीने से। तो अगर इसमें क्या नाम है, आपको बहुत प्रॉब्लम थी चलने फिरने में और कमर में बहुत तकलीफ है, पैर में भी आता था आपके? हाँ जी, पूरी लेग में आ रहा था। अच्छा अच्छा। अब उसमें लेग में है इस टाइम? नहीं, कम है अब। है? कम है। हल्का से है? हाँ, थोड़ा वैसे वैसे काफी आराम है? हाँ जी। और इस पैर का गया? हाँ, ये गया। और ये कमर? कमर भी ठीक है। गर्दन? गर्दन सही है। तो ठीक है। तो ये बताइए, जैसे आप जैसी कमजोर लेडीज होंगे, क्या कहेंगी आप? ट्रीटमेंट लेंगे? देखिए, डॉक्टर तो यही कहेंगे तुमसे, देखो सबसे पहले जो कहते हैं आप वेट घटाएं जब तक आपके घुटने ठीक हो सकती हैं। हाँ गलत जी। तो नहीं कह रहा? हाँ जी। ये आपकी कमर का दर्द जब खत्म हो सकता है, पहले आप वेट घटाएं। सबसे पहले ये जवाब मिलेगा, वेट हमेशा घटाएं यही और कहते टेलें। जब आपके घुटने काम नहीं कर रहे तो आप टेलेंगी कहाँ से? जब आपकी कमर काम नहीं कर रही, टेलेंगी कहाँ से? जब आपकी गर्दन काम नहीं कर रही, आप टेलेंगी कहाँ से? क्योंकि आपकी बॉडी मतलब वो क्या नाम है, काम ही नहीं करेगी। तो ये आपकी एक मेरे हिसाब से ये बुनियाद मान लो आपकी। जब आपकी बुनियाद खराब होगी तो मकान तो अपने आप खराब हो जाना है। हाँ जी। तो अब ये आप काफ़ी आराम है, आप तेज तेज चल सकती हैं आप? हाँ जी। चल के दिखाने का सर उठना एक मिनट। बैठे हैं? ठीक लग रहा है? हाँ जी। अब बैठ कितना लेती हैं? बैठ के दिखाएं आप। बैठ जाओ, बैठे, पकड़ के बैठ जाए, कोई दिक्कत नहीं है, बैठ जाओ पकड़। हाँ, पकड़ लो, कोई दिक्कत नहीं, पेट ज़्यादा है आप में, पकड़ लो। बैठ पा रही हैं आप, जबकि दुनिया का कोई डॉक्टर तुम्हें बिठा नहीं सकता। मैं दावे के साथ कह रहा हूँ, वो भी इतनी मोटापे पर। तो आपको जो हमने ट्रीटमेंट दिया, आपको खुशी है नहीं है? हाँ जी, खुशी है। तो आप क्या बताएंगी पेशेंट को, क्या जवाब देंगी, क्या कहेंगी? भी अलीगढ़ में जाओ शेरवानी डॉक्टर के पास। हाँ। अगर बचना है तो। हाँ, वो मैं बताऊंगा। हाँ, ट्रीटमेंट ले सकते हैं, अच्छा हाँ ट्रीटमेंट जी। है। हाँ जी। अच्छा सर, आप बताएं आपको क्या प्रॉब्लम थी, आपने इनके बाद में आपने ट्रीटमेंट लिया है? हाँ जी। मेरे प्रॉब्लम थी जी, मेरे कंधों में लगभग 8 महीने से इतना दर्द था। रात को 12 बजे से लेकर 4 बजे तक मैं सो नहीं सकता था। इतना मतलब बिना पेन किलर लेनी पड़ती थी मुझे, इतना दर्द था। अब मैं यहाँ 3 दिन हो गए मेरे को आया, लेकिन 2 दिन से मैंने कोई पेन किलर नहीं लिया। मतलब हाँ, आप तीसरा दिन है? हाँ जी, हाँ जी। तो मतलब कोई पेन किलर नहीं ली? ना, बिल्कुल नहीं ली, बिल्कुल मेरे और इस सर्वाइकल के चक्कर में आपको नींद भी सही नहीं आती है? हाँ, नींद तो अभी नींद सही नहीं आती है, मैं यही बोल रहा हूँ, नींद भी आना बंद होगी थी। हाँ तो जी। देखिए, धीरे धीरे आपको नींद भी आने लगेगी और आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। आपको फ्री बॉडी लगी है? हाँ जी, बहुत ज़्यादा हल्का। और एक नी में पेन आ गया था आपके कोई घुटने में, उसकी क्या कंडीशन है? हाँ जी, घुटना भी काफ़ी रिलीफ मिल रहा है। काफी रिलीफ मिल रहा है? हाँ जी, हाँ जी। तो आप भी खुश हैं? बहुत ज़्यादा। क्योंकि आपने इन्हें देखा तो आपने भी ट्रीटमेंट लिया? बहुत अपने आप को मैं लाइट फील कर रहा हूँ बहुत तो ज़्यादा। आप सर्वाइकल वालों को या घुटने दर्द वालों को मैं तो यही सलाह देना चाहूँगा, ये इधर उधर भागने के बजाय पहले इधर आ जाओ और अपना इलाज सही करा लो। डॉक्टरों के पास इतना भागने की कोई ज़रूरत नहीं है ज़्यादा। पेन किलर तो नहीं खा रहे हैं आप? नहीं जी, पेन किलर मैंने 2 दिन से बिल्कुल नहीं खाई। आपको बड़ी खुशी हुई? हाँ जी, बिल्कुल जी, बिल्कुल खुशी है। बहुत अच्छा लगा। हाँ जी, पेन किलर के बिना बड़ा अच्छा लग रहा है जी। नहीं तो शाम को ऐसा रहता था, दर्द शुरू होएगा 2 घंटे पहले पेन किलर खानी पड़ती थी। और 12 बजे। आप बता रहे हैं 8 महीने से रेगुलर खा रहा था? हाँ जी, 8 महीने रेगुलर से मेरे पेन किलर और नींद की गोली खा रहा हूँ। चलो, बहुत अच्छी बात है। हाँ जी। तो नींद की गोली भी छोड़ दी साथ में? नींद की गोली कल तो नहीं खाई थी, लेकिन रात को बहुत नींद नहीं आ रही थी, फिर भी नींद नहीं आई इतनी, लेकिन अब छोड़ूंगा जी बिल्कुल। अब जैसे आपने बताया ना नींद के लिए, नींद का जो आपने हमारे को बताया पत्ते नींद आने का, हाँ जी, वही करेंगे। अब नहीं खाने की नींद की जरूरत नहीं, बिल्कुल नहीं खाएंगे। आप ठीक हो जाएंगे। हाँ जी, हाँ जी। नहीं, आप माइग्रेन के पेशेंट अलग से हो जाते हैं? हाँ जी, बिल्कुल जी। ठीक है, आप खुश हैं? हाँ जी, बहुत ज़्यादा। कोई भी दिक्कत है, कोई परेशानी है, उसके लिए हमें ठीक है मैम? खुश हैं? बहुत